आप स्टीयरिंग वाला भी देख लें, ये भी देखिए पूरा कट लगा हुआ है, देख रहे हैं। तो अभी फाइन बेल्ट चेंज करने की हालत में आज ये देखिए मेरा बेल्ट निपट गया, लगाना था पर देखिए टूट ही गया। स्टीयरिंग बहुत हार्ड है और हाईवे पे हूँ मैं, यहाँ से 50 किलोमीटर दूर था, मेरे को पता चल गया था मेरा बेल्ट टूट गया। खैर फिर भी गाड़ी चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है। वही हार्ड रहेगा, स्टीयरिंग पर काम कर जाएगा। और अच्छे से दिखा दूं आपको, ये देखिए टूट गया, वो बेल्ट टूट गया। उसके बाद मैंने 100 किलोमीटर गाड़ी चला के आया। अगर M2DI से DI में टूटते हैं तो कंप्रेसर बेल्ट हो गया, स्टीयरिंग बेल्ट हो गई, ये टूटते हैं ना तो सिर्फ एक सिंगल सिंगल से जुड़े रहते हैं तो इतनी दिक्कत नहीं आती। क्योंकि पहले महिंद्रा बहुत सारे वेरिएंट बनाता, किसी में पावर स्टीयरिंग है, किसी में AC है, तो इनको इंडिविजुअल लगाना पड़ता था। तो इसलिए इन्होंने अलग से के लिए एक एक बेल्ट कर दिया है। क्योंकि अल्टरनेटर और पंप का सभी में ही रहेगा तो इसलिए वो उसने कॉमन कर दिया है। स्टीयरिंग बेल्ट जब भी आपका ढीला होता है तो जब भी आप फुल टर्न करते हैं ना तो ये चिक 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 की आवाज करता है, भी ये पुराना हो, चाहे ये टाइट है चाहे नहीं है। जब आप फुल मोड़ते हैं ना तो इसमें सबसे ज्यादा प्रेशर पड़ता है। जब भी आपकी स्टीयरिंग में घुमाने पे ऐसा आवाज आए तो समझ जाइए कि आपका स्टीयरिंग बेल्ट ढीला हो गया है या फिर वीक हो गया है, कमजोर हो गया है और रबर टाइट हो गई है, तब आपको इसे चेंज करना चाहिए। आसान है, पर स्टीयरिंग बेल्ट चूंकि सबसे पीछे रहता है तो उसे आपको लगाने के लिए सबसे पहले आपको अल्टरनेटर का बेल्ट खोलना पड़ेगा, देन कंप्रेसर बेल्ट खोलना पड़ेगा, देन आप स्टीयरिंग बेल्ट पे जाएंगे। तो जब भी अगर आपके में है, अगर आपको लग रहा है कि अभी एक कंप्रेसर बेल्ट या फिर अल्टरनेटर बेल्ट पुराना हो चुका है, कमजोर हो चुका है, तो उसी टाइम पे आप बदल लीजिए, क्योंकि ये प्रोसीजर बहुत ज्यादा हो गया। और बता दूं, अल्टरनेटर का बेल्ट और कंप्रेसर का बेल्ट दोनों को मैंने चेंज कर दिया है, तो इन डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी वीडियो मिल जाएगी। तो चलिए आज ही उसको चेंज करते हैं। क्योंकि मैंने वीडियो में ऑलरेडी बता दिया है कि मेरा पावर स्टीयरिंग का बेल्ट टूट गया है, तो अब हम इसे लगाएंगे। इसे लगाने के लिए चूंकि ये सबसे लास्ट वाला बेल्ट होता है, तो सबसे पहले अल्टरनेटर का बेल्ट आप खोलेंगे, फिर उसके बाद AC कंप्रेसर का बेल्ट खोलेंगे, देन आपका ये लगेगा। और स्टीयरिंग का बेल्ट सबसे पीछे होता है, तो सबसे पहले इन दोनों को ही आपको खोलना पड़ेगा, तभी जाके होगा। या तो आप ढीला करके उसे पुश करें तो भी उतना ही को मेहनत करनी पड़ेगी। जैसे आपके अल्टरनेटर में 17 नंबर का रेंज लगता है, वैसे इसमें भी आपको 17 नंबर का रेंज लगेगा। ध्यान दीजिएगा, आपको इसको भी ढीला करना है जैसे आप अल्टरनेटर में, क्योंकि जब भी आप इसको स्लाइड करेंगे ना, अगर ये टाइट है ना तो वो आगे पीछे मूव नहीं होगा। तो इसमें जब स्लाइड करेंगे तो थोड़ा टाइट पड़ेगा, तो वो दिक्कत पड़ेगी। तो इसलिए आपको इसको भी खोलना है और इन दोनों को भी खोलना है। ये देखिए हमारा खुल गया। ये बहुत ही आसानी से खोला जा सकता है, ये देखिए। अब ये देखिए, आप आगे पीछे करेंगे ना तो ये नहीं हो। तो इसके ऊपर भी आपको एक नट दिखेगा, ये देखिए, इसे भी आपको खोलना पड़ेगा, जिससे ये जो है आपका ये पट्टी ये मूव हो सके। 12 नंबर का है, वो देखिए मैंने गोटी लगा दी है, वो देखिए। तो अभी इसे खोलना है, तो हमने ऊपर वाला खोल लिया है। तो ये देखिए, ये यहाँ से अपनी जगह से खिसक गया है, इसको खोलते जाइए, जितना पॉसिबल हो सके उतना पीछे कोई और लाइए, वो ज़्यादा बेटर होगा। और ये आसानी से आ रहा है, तो अगर आप इसको खोलना चाहें तो खोले, जैसे मेरे में ये आसानी से आ रहा है। अगर आपके में ये नहीं आ रहा है आसानी से पीछे की ओर, ये वाला भाग पीछे की ओर नहीं आ रहा है, तो फिर आप इसे ढीला कर दो। मेरे में तो आसानी से आ रहा है, वहीं पर अल्टरनेटर वाला नहीं आ रहा था तो मेरे को खोलना पड़ा था इसे। तो सबसे पहले हम वी बेल्ट लगाएंगे, यानी वो भी पावर स्टीयरिंग का। तो ये देखिए, इसका नंबर है 724 है आई थिंक। ऐसे इस कंफर्म करने के लिए इसके अंदर लिखा होगा, हाँ ये 724 है। महिंद्रा का लोगो आपको दिखा दूं, महिंद्रा की, ये देखो इसमें लोगो नहीं है, कुछ में लोगो होता है। सबसे पतला थिक तो सस्ता भी आपका भी ही बेल्ट होता है। तो चलिए, इसकी प्राइस है 181, 181 रुपये। चलिए इसे लगाएंगे। तो सबसे पहले आपको इस बेल्ट को क्रैंकशाफ्ट की पुली से कनेक्ट करना है। तो ये आपकी मेन क्रैंकशाफ्ट की पुली है, ध्यान दीजिएगा इसमें प्रॉपर फिटिंग होनी चाहिए। ये देखिए, ये हमने फिट कर दिया है। अब हम इससे फिट करेंगे, थोड़ा सा हमें बेल्ट और ढीला करना पड़ेगा इससे। ये देखिए कितना अंतर पड़ता है, इससे मैंने हल्का सा खोला और ये देखिए, ये जहाँ पे पहले नहीं आता था अब आसानी से आने लगा। तो इसीलिए कहते हैं क्या होता है ना, एक सिधाई पे रहता है, अगर ये टाइट है ना तो आपको आगे पीछे ले जाने में ये थ्रेड्स प्रॉब्लम करते हैं। इसलिए ढीला करेंगे तो अपने आप एडजस्ट होकर आगे पीछे हो जाएगा। अब इसे मुझे और खिसकाना है, जैसे ही खिसक जाएगा तो फिर मैं इसे बेल्ट को पहना दूंगा।
तो ये देखिए मैंने हल्का सा और ढीला किया। अब ये हमारा बेल्ट इसमें आसानी से फंस जाएगा। और पेचकस वचकस की कोशिश न करें, नहीं तो क्या है कि आपकी ये जो तीट है ना वो खराब हो जाए। थोड़ा सा बच रहा है, ये पैक हो गया, देख रहे हैं? ये देखिए, अभी ये देखिए फ्री है। अभी आपको क्या करना है कि ये जो पुराना वाला है ना नट, इसको उसी पोजीशन पे लाई। फिर उसके बाद हम हल्का हल्का टाइट करेंगे। जहां पे ये ओवर टाइट हमें समझ में आएगा वहां से हम इसे टाइट करना छोड़ देंगे। और सबसे पहले आपको यही नट ढीले करने हैं, टाइट करने हैं, फिर उसके बाद अपने आप एडजस्टिंग सभी की हो जाएगी। तो ये जहां तक दिख रहा है आपको, मैं दिखा दूं आपको। ये देखिए यहाँ तक है, तो यहाँ तक कर लीजिए। ये देखिए यहाँ तक आ गया है आपका। अब यहीं से ये टाइट होने लगा, छोड़ दीजिए। ये देखिए यहाँ तक ये आ गया। अब इसको घुमाना पड़ेगा क्योंकि इसमें कचड़ा है, बहुत कचड़ा। देखिए ना, ये मिट्टी है इसमें फंसी हुई। ये देखिए हमने टाइट कर दिया है। ये यहाँ तक था तो हमने थोड़ा सा स्पेस दे दिया है। आपको थोड़ा सा इसमें प्ले रखना पड़ेगा। ये जैसे है ना, ये थोड़ा सा और स्पेस रख दें, नहीं तो टूट जाएगा। और सबसे बड़ी बात, ओवर टाइट ना करें। अभी जब नया है ना तो आपकी पुल्ली को बैंड कर देगा। तो बाद में अगर आवाज़ आती है ना, तो ये जैसे थोड़ा सा ढीला होगा तो फिर से आप एडजस्ट कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। पर इसको हल्का सा ढीला आपको रखना ही पड़ेगा। तो जैसे ये मैंने हल्का सा ढीला रख दिया, तो ये देखिए ये इसकी हल्का सा प्ले, ये देखिए ये हल्का सा प्ले आपको रखना ही पड़ेगा, नहीं तो आप इसको बैंड कर देंगे। ये हल्का सा ये इसमें प्ले होना ही चाहिए। ये हल्का सा प्ले है, ये इतना प्ले रहना चाहिए। अगर ये फिसलता है तो देन आप फिर से इसको टाइट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये देखिए 3 थ्रेड हमने टाइट कर दिए हैं, कोई दिक्कत नहीं। जब भी होगा तो आप एडजस्ट कर सकते हैं। पुल्ली इसको नुकसान नहीं होना चाहिए, एक चीज़ का ध्यान दीजिए। अब हम इसे टाइट कर देंगे। सबसे पहले आप इसको टाइट कीजिए जिससे अलाइनमेंट इसका सही हो जाए, नहीं तो आप पहले इसे कर देंगे ना तो ये बैंड भी हो सकता है। तो सबसे पहले इसी को टाइट कीजिए। ये देख, ये टाइट हो गया। देन अगर आपको लगता है कि नहीं कम टाइट हुआ है तो आप आगे से भी कर सकते हैं, नहीं पीछे से भी कर सकते हैं। ये टाइट हो गया 12 नंबर से। ये देखिए ये बिल्कुल टाइट है, बिल्कुल देख रहे हैं, बिल्कुल टाइट है पास में। ये छोटा है, इसे हल्का सा टाइट ही होना चाहिए। अगर आप फुल मोड़ते हैं, चू चू की आवाज़ आती है ना, तो थोड़ा सा इसे, अब आपको ऊपर थोड़ा सा हल्का सा ऊपर वाला ढीला करना पड़ेगा। इससे फिर इसे आपको ढीला नहीं करना पड़ेगा क्योंकि हल्का सा एडजस्टमेंट यहाँ पे हो जाता है। अब आप इसके हेड वाला नट को टाइट कर दीजिए। अब आप इसे टाइट कर दीजिए, थोड़ा सा आपको टाइट जाएगा और कोई दिक्कत नहीं, आपको ऐसे घुमा के टाइट कर दें। तो ढीला करते वक्त तो ठीक है, लेकिन जब आप इसे टाइट करेंगे, आप इसे टाइट करेंगे तो 13 नंबर की पीछे साइड से आपको रिंच लगानी पड़ेगी, तभी ये टाइट होगा, नहीं तो नहीं होगा। अभी ये हमारा काम पूरा हो चुका है, ये हमने कर दिया। ये देखिए प्रॉपर टाइट है, बेल्ट भी हमारा काफ़ी टाइट है। ये देखिए, ये देखिए हल्का फुल्का दबना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं दबना चाहिए। तो इसी तरीके से आप भी स्टीयरिंग बेल्ट लगा सकते हैं। इसकी टेस्टिंग मैं बाद में दिखाऊंगा। चलिए अब आपको स्टीयरिंग का रिस्पांस दिखाते हैं। घुमाओ लल्ला। ये देखिए छोटा सा लड़का घुमा ले रहा है। अब मैं घुमाता हूँ, छोड़ो लल्ला है तो। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, और कोई भी फुल टर्न में चिक चिक की आवाज़ नहीं आ रही। ये देखिए, ये स्टीयरिंग है। ये तीनों बेल्ट नए हैं, इसलिए
चिपक रहे हैं तो सिक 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 की आवाज आ रही है। मेन पुल्ली है ना, उसमें चिपक रहे हैं, धीरे धीरे अपने आप एडजस्ट हो जाएंगे। तो देखा आपने, ऐसे ही चेंज करते हैं। सबसे इजी होता है आपका स्टीयरिंग पंप का बेल्ट चेंज करने की, बहुत इजी होता है। तो आप भी ऐसे ही कर सकते हैं। पतला होता है और सबसे सस्ता इसी को यही बेल्ट होता है। तो ये 181 रुपये के आसपास आता है। तो आप इसी तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए। अगर आपने किया तो अपना तहे दिल से धन्यवाद। मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक फॉलो जरूर करिए। धन्यवाद आप सबको।